प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं। कोरोना वायरस से अब भारत में 31 लोग संक्रमित पाए गए हैं। लोगों में इस वायरस को लेकर घबराहट और चिंता है। कोरोना का सामान्य लक्षण सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार बताया गया है। चूंकि लोग इससे इतने ज़्यादा घबराए हुए हैं कि सामान्य सर्दी जुकाम को भी कोरोना मान रहे हैं। कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक शख्स को जुकाम हुआ तो कोरोना होने की आशंका से डरे उस शख्स ने आत्महत्या कर ली। ऐसा ही एक मामला बिहार के औरंगाबाद जिले से सामने आया, जहां 24 वर्षीय युवक की मौत हुई सर्दी जुकाम जैसे लक्षणों के साथ। डर का आलम यह था कि युवक के परिजन उसके शव को अस्पताल में ही छोड़कर भाग निकले। ऐसे में सवाल ये है कि आखिर कैसे पहचान होगी कि कोई कोरोना वायरस है या सामान्य सर्दी जुकाम। चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि दोनों में कॉमन क्या है। कोरोना हो या कॉमन कोल्ड, दोनों ही स्थितियों में सर्दी, खांसी, गले में खराश, बुखार, उल्टी और डायरिया होता है। डायरिया कुछ ही मामलों में होता है। दोनों ही स्थितियों में मांसपेशियों में दर्द की शिकायत रहती है। दोनों ही पीड़ित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक खांसने, छींकने, बात करने या हाथ मिलाने से फैलते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर इस बात की पहचान कैसे होगी कि कोई कॉमन कोल्ड है या कोरोना वायरस। कुछ बातों को गौर करके इसमें अंतर किया जा सकता है। कोरोना वायरस में सर्दी, सूखी खांसी, खांसी के साथ खून का आना, तेज बुखार, मांसपेशियों में दर्द, डायरिया जैसे लक्षण दिखते हैं। इन्फेक्टेड होते ही इसका असर होने लगता है। कोरोना एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक खांसने, छींकने, बात करने या हाथ मिलाने से फैलता है। पीड़ित व्यक्ति को पहले दिन से लेकर 14 दिन तक या कभी कभी विशेष परिस्थिति में 24 दिन तक मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। रिकवरी करने में 2 से 6 सप्ताह तक का समय लग सकता है। इसमें कॉम्प्लिकेशंस होने की संभावना 5% तक होती है। मौत का आंकड़ा 3 से 4% तक होता है। कोरोना की वजह से एक्यूट निमोनिया, रेस्पिरेटरी फेल्योर, सेप्टिक शॉक, मल्टीपल ऑर्गन फेल्योर जैसी गंभीर स्थिति का भी सामना करना पड़ सकता है। कोरोना के लिए अभी तक कोई दवाई या वैक्सीन नहीं खोजी जा सकी है। इसका प्रयास किया जा रहा है। फिलहाल प्रिकॉशन ही इसका बचाव है। अब बात करते हैं कॉमन कोल्ड के लक्षणों के बारे में। कॉमन कोल्ड से पीड़ित व्यक्ति को भी खांसी, सर्दी, सरदर्द, बुखार और मांसपेशियों में दर्द जैसी शिकायत होती है। इन्फेक्टेड होने के काफ़ी बाद इसका असर दिखता है। लक्षणों का इलाज तुरंत संभव है। कोरोना की तरह कॉमन कोल्ड का वायरस भी छींकने, खांसने, बात करने या हाथ मिलाने से फैलता है। कुछ मामलों में डायरिया और खांसी में खून आने जैसे लक्षण भी दिखते हैं। कॉमन कोल्ड में बलगम वाली खांसी भी होती है। इसका असर 1 से 14 दिन तक रहता है। रिकवरी में मैक्सिमम 2 सप्ताह का वक्त लग सकता है। खतरनाक होने के मामले में इसका आंकड़ा केवल 1% है। यदि गंभीर किस्म का निमोनिया हो जाए तो ही खतरा होता है। इसमें मौत का आंकड़ा 1% से भी कम है। मौसमी बुखार या कॉमन कोल्ड की दवा और वैक्सीन आसानी से उपलब्ध है, तो इन सामान्य लक्षणों की पहचान करके आप अंतर कर सकते हैं कि दिख रहा लक्षण कॉमन कोल्ड है या फिर कोरोना। अब हम आपको बताते हैं कि इससे बचाव का तरीका क्या है। साबुन या सैनिटाइजर से बार बार अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ करें। गंदे हाथ से अपनी नाक और आंखों को छूने से बचें। कहीं भी बाहर या भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाते समय N95 नोज मास्क का इस्तेमाल करें। घर और इसके आसपास सफाई रखें। फल और सब्जियों को धोकर खाएं। अधपका या कच्चा मीट ना खाएं। मीट और अंडे को अच्छी तरह पका कर खाएं। सार्वजनिक स्थान पर लोगों से हाथ मिलाने या गले लगने से बचें। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।